Rohit for the jump. हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल साउंड ऑफ व्लॉगर। और आज आ गए हम नई व्लॉग के साथ जो कि ऋषिकेश व्लॉग पार्ट 3। और अगर आपने ऋषिकेश व्लॉग पार्ट 1 और 2 नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे देखना पहले, जो कि मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, और वहाँ से जाके वीडियो को पूरा देखना। एंड आप इस व्लॉग पार्ट 3 को देखने आना, क्योंकि इसमें हम वहाँ से कंटिन्यू करने वाले हैं जहाँ पे हमने लास्ट छोड़ा था। तो मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। पहले आप ये व्यू देखिए गाइस, ये प्यारा सा सनराइज़ जो कि पहाड़ों के पीछे से हो रहा है। तो गाइस अब हम जा रहे हैं रिवर राफ्टिंग करने ऋषिकेश में, जो कि काफ़ी फेमस है। अगर ऋषिकेश में ये नहीं किया तो कुछ नहीं किया। तो हम जल्दी से चलते हैं और लेट्स सी कि कितना मज़ा आता है। वीडियो में बने रहना और लाइक एंड सब्सक्राइब करना। लेट्स गो। लड़की है, सॉरी बहन है। मैं तो यही हूँ। वो ज्योति है। फाइनली गाइस हम जा रहे हैं क्या करने? ओ तो हमारी राफ्ट चाहिए और आप देख सकते हैं नज़ारा। तो गाइस हमने 16 किलोमीटर की राइड शिवपुरी से रामझूला तक की बुक करी, जो हमें 550 पर पर्सन पड़ी है, जो कि काफ़ी अच्छा प्राइस है वीकेंड पे। हम जाते हैं जैसे शिवपुरी। मैं वहाँ से आपको सारा कुछ दिखाने वाला हूँ, कैसे कैसे हम पैडअप होंगे, उसके बाद कैसे कैसे हम बैठेंगे। एंड जब हम राफ्ट में बैठे होंगे मैं आपको वहाँ तक का भी शॉट दूँगा। एंड मैं आपको सारी कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ और काफ़ी मज़ा आने वाला है। इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि ये वीडियो होने वाली एडवेंचर से भरी हुई। तो गाइस हमारा जो राफ्ट है वो टेम्पो से उतर चुका है और हम स्पॉट पर आ चुके हैं, अपने रिवर राफ्टिंग स्पॉट पे। हमारा यहीं से कहीं से आगे से शुरू होने वाला है रिवर राफ्टिंग। एंड और अभी हम यहाँ पे मैगी खाने के लिए रुके हैं, क्योंकि हमें बहुत भूख लगी थी और हमने ब्रेकफास्ट वगैरह कुछ भी नहीं किया था। तो हम जल्दी से यहाँ से मैगी खा के अपनी राफ्ट में अभी हवा भरने वाली है। हवा भरवा के फिर हम पैडअप वैडअप होके जाएंगे रिवर राफ्टिंग करने। हे, हाउ यू गाइस फीलिंग? Good, very good. व्हाट अबाउट यू गाइस? Awesome, पर चोट लग गई मुझे, देखो। हे आंटी, आंटी, आंटी। व्हाट अबाउट यू? कैसा लग रहा है? अभी तो कुछ हुआ ही नहीं है लगने जैसा। अरे अभी इतना झूल के जाए हो, वो कैसा लग रहा है? यार दर्द हुआ है। दर्द हो रहा है ना, वही जानना चाहते थे हम। क्यूट कपल्स। सब जैसे कि देख सकते हो हमारे राफ्ट में भैया एकदम दम लगा के आयशा करके एकदम भर रहे हैं हवा। भैया आपको कैसा लग रहा है? भैया आप हमारे ट्रेनर होने वाले हो क्या? यस। हाँ, तो भैया आपका नाम क्या है? सागर। आप कब से कर रहे हो भैया काम यहाँ पे? अरे भैया पूरी डिटेल दूंगा, लिख के। हाँ दे दो यार, लिख के नहीं बोल के बताओ यार। 5 साल हो गए। मज़ा आता है आपको? हाँ? आपको तो बड़ा मज़ा आता होगा। हर दिन एडवेंचर। ये तो आपकी बात है। मस्त। तो सर भैया को हवा भरने देते हैं, नहीं तो हवा निकल जाएगी। तो हवा भर गई है गाइस और हम रेडी हैं लगता है राफ्ट के रिवर राफ्टिंग में अपनी राफ्ट को डालने के लिए। तो चलते हैं डायरेक्टली सीधा अंदर और फिर हम वहीं मिलेंगे। हमने पैडअप कर लिया एंड वी आर रेडी टू गो फॉर रिवर राफ्टिंग। और हमारी जो बोट है यहाँ पे रेडी हो चुकी है और इसमें पंप भी आ चुका है एकदम, है ना? और कैसा लग रहा है आप सबको? बहुत एक्साइटेड। मजा आ रहा है? Yes. तो गाइस हमने एकदम अलग ही चप्पू लिया है, क्योंकि हम फ्रंट में बैठने वाले हैं, मैं और अरविंद। और मज़ा आने वाला है। हम आपको अंदर जब हम रिवर राफ्टिंग कर नहीं होती है जैसे बोल रही है, जब हम रिवर राफ्टिंग कर रहे होंगे तो मैं आपको वहाँ पे भी दिखाने वाला हूँ। एंड बिलीव मी बहुत मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को मिस मत करना। मैं आपको सारे रैपिड वगैरह सब दिखाऊंगा, बताऊंगा। एंड मिलते हैं वहीं पे। सो लेट्स गो। तो हम चल दिए अपने रिवर राफ्टिंग स्पॉट की तरफ, जहाँ से हमारी जो रिवर राफ्टिंग का स्टार्टिंग पॉइंट होगा। एंड वो मेरे सामने ही है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहीं से हमारी जो रिवर राफ्टिंग का स्टार्टिंग पॉइंट है। एंड बाकी लोग भी अपनी राफ्ट लेके खड़े हैं मैदान में उतरने के लिए, आई मीन पानी में उतरने के लिए। एंड एक्साइटमेंट लेवल इज़ अनदर लेवल और काफ़ी एक्साइटमेंट हो रही है। अरविंद ये सो थोड़ी ट्रैकिंग हो रही है लेकिन मज़ा आ रहा है। बट अभी देखते हैं किसकी फटती है रिवर राफ्टिंग में, क्योंकि तो कुछ लोग हैं जिनको डर भी लगता है कि जैसे ये। तो
चलते हैं जल्दी से, मिलते हैं रिवर राफ्टिंग जब हम स्टार्ट करेंगे तब। तू भी रखना, ओके। ठीक है भैया, बाकी बीच रिवर में बीच में हम निकाल लेंगे, ठीक है थोड़ा सा, मैं लास्ट में मिलेगा जहाँ लास्ट ये क्या बात थोड़ा सा पहले नहीं, मतलब जहाँ पे स्टिल वाटर हो जल्दी से, फिर एक बार। में जहाँ पर लास्ट रैपिड के बाद बीच में नहीं। ठीक है, 2-3 जगह को दुआ देना भैया। 2-3 का आप 10 जगह बोलो, कहीं पता नहीं। चलो ठीक है, ये बढ़िया है। मैं तो कह रहा हूँ पीछे पीछे। गाइस जैसे जैसे हम गंगा नदी के किनारे आते जा रहे हैं, हमारी जो धड़कन है वो बढ़ती जा रही है। मेरी तो नहीं, क्योंकि मैं तो, मेरी तो नॉर्मल है क्योंकि मेरे को आदत है। मेरे को भी आदत है, तो मेरे को तो कोई डर नहीं है। मेरे को बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही है, और ऐसा ही केस अरविंद के नाम पे भी, और मैं नहीं डर रहा, झूठ बोल रहे हैं। अरे भाई भाई कह रहा हूँ, तू नहीं डर रहा। और हम यहाँ लोकल हैं। तो भाई इनकी एक ही दिक्कत है, बस इनका फोन नहीं डूबना चाहिए। बेचारी एक 13 Pro Waterproof है फिर भी। हाँ 14 है और वाटरप्रूफ है, तब भी डर रही है। बताओ, मैं तो अंडर वाटर शूट कर रखा अपने फोन के साथ। ओके लिसन टू मी गाइस, हेलो। आपने राफ्टिंग किसने कर रखी है? मैंने कर रखी है। अच्छी बात है। कितने बार कर रखी है भाई? एक बार कर रखी है। अच्छी बात है। और बस वाह, बहुत है, इतना ही बहुत है। हाँ बस ठीक है। तो प्रॉपर्ली सुनना एंड फॉलो करना है गाइस। फर्स्ट थिंग, आपने जिन्होंने राफ्टिंग कर रखी है अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं कर रखी है और अच्छी बात है। तो प्रॉपर्ली जो सुनेंगे और फॉलो करेंगे। गंगे मैया के, गंगे मैया के, गंगे मैया के, हर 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 हर। ओके नाउ वेल डन गाइस। बस बनाते रहो, डुबनी नहीं चाहिए। हाँ हाँ, ये बहन ज़्यादा कर रही है। बहुत दूर है। 1.5 किलोमीटर है। 3 बार भैया ने बोला गंगे मैया की जय। गंगे मैया की जय श्री राम, जय श्री राम, जय हनुमान। बस आगे जाके जय श्री राम का नाम पत्थर के पास चलेगी बोलने, तो फिर खींचनी पड़ेगी आपको। चलो थोड़ा सा आगे, पास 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 चलाओ। Forward, forward, forward. Fast forward, fast forward. Stop, stop, stop. Stop. नहीं यार, मेरे मुंह में मत फिर। ओ भाई साहब, काफी मजा आया। बताओ गाइस कैसा लगा? बहुत मजा आया। वो अरविंद अरविंद पूरी दम लगाते हुए। Oh God. One more take. Okay. Finally, इधर देखो, इधर देखो। कैसा लगा? बहुत अच्छा। I'm exhausted. Oh. आराम से लगा गाइस। तो गाइस फाइनली हमारी जो रिवर राफ्टिंग है 16 किलोमीटर की, वो कंप्लीट हो चुकी है टैनिंग के साथ। और आवाज मेरी आप देख पा रहे हो डिफरेंस, क्योंकि हमने बहुत ही शोर मचाया है और भैया को हमने बहुत परेशान भी किया है रैपिड में। वो भैया से पूछ लो आप, भैया मना कर रहे हैं। तो गाइस बहुत मजा आया मेरे रिवर राफ्टिंग करने में। आप सबको कैसा लगा जल्दी बता दो। बहुत मजा आया। तो आप देख सकते हो गाइस इनके एक्साइटमेंट। आप भी ऐसे यहाँ पर आओ, मैंने आपको सारा प्राइस वगैरह बता दिया है, एक बार मैं अच्छे से बता दूंगा। तो जो ये रिवर राफ्टिंग की वीडियो मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। हम इसके बाद स्टार्ट करेंगे एक नई वीडियो जहाँ पे भी हम जाएंगे ऋषिकेश में। तो लेट्स गो गाइस विद ऑन अ न्यू डेस्टिनेशन एंड विल मीट देयर ऑन अ नेक्स्ट व्लॉग। सो लेट्स गो।